फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो आप लोग देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजूली। बाइक के रिलेटिव ढेर सारे नॉलेजेबल कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का ढेर सारे नॉलेजेबल का कंटेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। और यह है मेरे पास देखिए होंडा SP125 BS6FI वाली वेरिएंट बाइक है। और इस बाइक में कुछ मेजर प्रॉब्लम है। इंजन से टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा है। इस साउंड को लेकर क्लाइंट जो काफी परेशानी में है। और क्लाइंट जो हमारे वीडियो देखने के बाद है वो भी लोकहा से, जो कि यहाँ से 40 या 45 किलोमीटर के दूरी पे है। और क्लाइंट से पहले भी हमको कॉलिंग पे बात हुआ था, उसके बाद ही बाइक लेकर आया है जो हमारे ऑडियंस है। और इससे पहले आप लोगों को थोड़ा ऑडियंस से भी हम बात करवा रहे हैं कि बाइक में कहाँ कहाँ दिखवाया था और इसमें इंजन से काफी टिक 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 का नॉइज आ रहा है, जिसके लेकर जो क्लाइंट का कहना है कि 2-3 बार इसका टाइमिंग चेन भी रिप्लेस कर दिया है, उसके बाद भी कुछ दिन में साउंड आ रहा है। इसका प्रॉपर सोल्यूशन क्या है वो आपको इस वीडियो के अंदर बतलाएंगे। उसके साथ बाइक में हैंडल से कट कुट का नॉइज आ रहा है, उस साउंड को भी रिमूव जैसे कि करेंगे। आप बताया कि आप लोकहा से आए हैं, तो क्या आपको आने में कितना समय लगा था? लगभग 1 घंटा। 1 घंटा लगा था। और बोल रहे हैं कि बाइक आप कहाँ कहाँ दिखवाए थे? हम तो जितना बार सर्विस करवाए हैं सिर्फ होंडा में करवाए हैं, सर्विस सेंटर पे। इससे बाहर कहीं नहीं और करवाए। इसमें कुछ आप बोल रहे थे कि मेजर प्रॉब्लम है, जैसे इंजन से साउंड आ रहा है। हाँ, तो वो इंजन का वो टाइमिंग चेन का आवाज़ था, तो इससे पहले दिखवाए हुए थे, तो वो बोला जो एक बार बोला जो एडजस्ट कर देते सही हो जाएगा। सही हो जाए। उसके बाद फिर दोबारा गए तो वो बोला टाइमिंग चेन चेंज करना होगा। जी। उसके बाद वो टाइमिंग चेन चेंज किया था। उसके 10-15 हज़ार किलोमीटर के आसपास में ये फिर से आवाज़ आने लगा। फिर से टिक टिक का साउंड आ रहा टिक है। टिक का आवाज़ आ रहा जबकि अभी हम साउंड चेकअप किया तो आपके बाइक में टाइमिंग चेन का साउंड नहीं है, दूसरा साउंड है। इस साउंड को रिमूव करते हैं। किलोमीटर है यहाँ से? समथिंग है। लगभग 45 किलोमीटर। 45 किलोमीटर की दूरी से है। और आपको आने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ हमारे वर्कशॉप पे? आप जाइए सोचे हुए कितना दूरी जा रहा है, काम होगा या नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं, उतना बात हो गया था तो उतना पता था तो काम हो जाएगा। आप हमारे वीडियो देखे थे यूट्यूब हाँ, पे? वीडियो देखे हुए थे। वीडियो देखे थे। चलिए, तो अभी आपको हम बाइक का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर देते हैं। देखिए, और भैया भी बतला रहे हैं कि लोका लोकी से है आपका। एक बार अपना एड्रेस बतलाइए ना। मेरा घर हुआ लौकहा, जो कि यहाँ से 45 किलोमीटर की दूरी पे है जी। और वही इसी जिला में पड़ता है, बस एरिया। और आप ये स्पेशल बाइक बनवाने के लिए कि दूसरा कोई नहीं, बाइक ही बनवाने के लिए। बाइक ही बनवाने के लिए आए हैं। चलिए, हम बाइक को आपको रिपेयरिंग कर देते हैं। देखिए, बाइक में इंजन में कहीं ना कहीं मेजर साउंड है। साउंड को सबसे पहले आप लोगों को दिखलाते हैं, उसके बाद साउंड को हम रिमूव करेंगे। तो आप लोग वीडियो में एंड तक मेरे वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिए। आप उसके बाद हम क्लाइंट से रिव्यू लेंगे एंड में। पहले इस बाइक का हम प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करते हैं। देखिए, बाइक जो है 53,610 किलोमीटर टोटल चला हुआ है बाइक है। और बाइक में इंजन से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है, टिक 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 का। आप लोग एक बार कमेंट करके बतलाना टाइमिंग चेन का साउंड है, टैपर्ड का साउंड है, रिंग पिस्टन का साउंड है, वैसे आप लोग एक बार कमेंट करके बतलाना है। चलिए, आपको हम एक बार साउंड सुना रहे हैं। इधर देखिए बाइक का इंजन है। चलिए, हम बाइक को करते हैं स्टार्ट और आप लोग को साउंड सुना रहे हैं। आप देख ले कि इंजन से किस तरह से टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा है। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि इस बाइक में टाइपर्ड से साउंड आ रहा है। सबसे पहले बाइक का हम टाइपर्ड को सेटिंग करेंगे। इसके लिए सबसे पहले बाइक का टाइपर्ड कवर को ओपन कर लेते हैं। वैसे फ्यूल टैंक ओपन करेंगे तो भी टाइपर्ड सेट हो जाएगा, नहीं भी ओपन करेंगे तो भी बाइक का टाइपर्ड सेट हो जाएगा। टाइपर्ड सेट करने के लिए दो जो यहाँ पे देख रहे हैं 10 mm का बोल्ट है, इस दोनों बोल्ट को ओपन करते हैं। उसके जस्ट बाद टाइपर्ड कवर खुल करके बाहर आ जाएगा। उसके बाद आप लोग हम टाइपर्ड सेटिंग करके दिखलाएंगे। देखिए, बाइक का हमने टाइपर्ड कवर को यहाँ पे कुछ इस तरह से ओपन किया, फ्यूल टैंक ओपन नहीं किए। और जब भी आप बाइक का टाइपर्ड सेटिंग करते हैं, टाइमिंग पहले सेटिंग करना पड़ेगा। पिस्टन को हमने टॉप में कर ली, कट मार का इस ऊपर वाले सेंटर में होना चाहिए। वैसे आपको नहीं हो रहा है तो आप 12 mm का रिंग स्पिनर या डाल रिंच लेकर या फिर टी रिंच लेकर के इसको आप यहाँ से मूव कर सकते हैं। थोड़ा इसका सेंटर आउट था, अभी देखिए थोड़ा हम आउट सेंटर कर लेते हैं यहाँ से। देखिए, तो परफेक्ट हम इसको सेंटर कर ले। अब देखिए, अब और भी ज्यादा साउंड आना टाइप। देखिए, टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा है। सबसे ज्यादा ढीला है वो एग्जॉस्ट वाला टाइप की ढीला है। इनलेट से ज्यादा एग्जॉस्ट टाइप की ढीला है। जबकि इनलेट में 0.08 mm गैप रहता है, गैप देंगे 0.20 mm। और इनलेट में देंगे 0.08 mm और एग्जॉस्ट में देंगे 0.20 mm, यानी कि 20 mm गैप होना है। जबकि अभी इसके अंदर मुझे नहीं लग रहा है कि 0.30-40 mm का गैप हुआ। काफी ज्यादा टाइपर ढीला है, जिसके वजह से इंजन टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा है। और जब भी आप बाइक का टाइपर सेटिंग करते हैं तो इस तरह का आपको टाइपिड फिलर गेज होना बहुत ही जरूरी है, जो कि ये है मेरे पास। देखिए, 0.08 mm का टाइपर्ड फिलर गेज है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। और जस्ट इसके बाद
तो देखिए 0.08 mm वाला टैपेड फिलर गेज का कुछ ज्यादा यूज होता है, जिसके लेकर यहाँ पे घिस गया है, बस थोड़ा थोड़ा यहाँ पे दिख रहा है, देख रहे हैं 0.20 mm यानी कि 20 mm का ही है, और ये है 0.08 mm का। अभी इसमें हम दो टैपेड फिलर गेज का यूज करेंगे। इनलेट में टैपर्ड सेटिंग करने के लिए 0.08 mm का यूज करेंगे, और एग्जॉस्ट को 0.20 mm वाले टैपेड फिलर गेज का यूज करेंगे। तो चलिए फटाफट से हम बाइक का पहले टैपर्ड सेटिंग करते हैं। देखिए पिस्टन को हम यहाँ पर टॉप में कर लिए हैं, और टाइमिंग को परफेक्ट सेटिंग कीजिए, पिस्टन ऑटोमेटिक टॉप में हो जाएगा। जब भी आप बाइक का टैपर्ड सेट करते हैं पिस्टन टॉप में करके ही स्टार्टिंग कीजिए। और एग्जॉस्ट वाला टैपर्ड का देखिए यहाँ पे कंडीशन कितना ज्यादा प्ले है, देखिए इसके अंदर कितना प्ले है। इसी की वजह से टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा था इंजन से। और इनलेट वाला तो थोड़ा ढीला है, तो इनलेट में 0.08 mm गैप देते हैं, और एग्जॉस्ट में 0.20 mm यानी कि 20 mm गैप देते हैं, जो कि अभी हम टैपर्ड फिलर गेज से टैपर्ड को परफेक्ट सेटिंग करेंगे। यहाँ पर देखिए एग्जॉस्ट वाले टैपर्ड को हम सेटिंग किए हैं कुछ इस तरह से। देखिए टैपर्ड को हम सेटिंग किए, टैपर्ड फिलर गेज जिस तरह से आगे पीछे होना चाहिए। जब भी आप टैपर्ड सेटिंग करते हैं तो टैपर्ड फिलर गेज जिस तरह से आगे पीछे होना है, परफेक्ट हमने टैपर्ड को सेटिंग कर लिए हैं। टैपर्ड सेटिंग करने के लिए सबसे पहले 9 mm का रिंग स्पिनर लेकर इस बोल्ट को ढीला करना है। उसके बाद ऊपर वाले नट को थोड़ा आहिस्ते आहिस्ते टाइट करना है। उसके बाद टैपर्ड फिलर गेज को रख करके एडजस्ट करके फिर इसको इस तरह से सेटिंग करना है। अगर टैपर्ड ज्यादा टाइट है तो इसको ढीला करना है, अगर ज्यादा ढीला है तो इसको टाइट करना है, ताकि फिलर गेज परफेक्ट स्मूथनेस या आगे पीछे थोड़ा थोड़ा होना चाहिए, जिसकी वजह से आपका बाइक का टैपर्ड परफेक्ट सेटिंग हो जाएगा। अगर टैपर्ड गलत सेटिंग रहेगा तो फिर बाइक में पिकअप प्रॉपर नहीं मिलेगा, स्टार्टिंग का इशू आएगा, माइलेज का इशू आएगा, उसके साथ साथ इंजन ओवर हीटिंग का भी प्रॉब्लम आ जाएगा बाइक में। और हमारा टैपर्ड देखिए एग्जॉस्ट वाला परफेक्ट सेटिंग हो गया। अब चलिए हम क्या करेंगे, इनलेट टैपर्ड को सेटिंग करते हैं। इनलेट वाला अभी वैसे सही लग रहा है, ज्यादा ना ढीला है ना ज्यादा टाइट है, लेकिन हम एक बार टैपर्ड फिलर गेज से परफेक्ट सेटिंग करेंगे, चेकअप करेंगे टैपर्ड फिलर गेज परफेक्ट आ गया तो सही है, अगर नहीं आएगा तो टैपर्ड को ढीला करेंगे, अगर ढीला रहेगा तो उसको टाइट करके प्रॉपर टैपर्ड को हम एडजस्ट करेंगे। तो गाइस देखिए बाइक का हम टैपर्ड को परफेक्ट सेटिंग कर लिए इनलेट वाले को, जिसमें 0.08 mm का हम यहाँ पे फिलर गेज को सेट किया। जब भी आप टैपर्ड सेट करते हैं ना, टैपर्ड फिलर गेज से ही सेट कीजिए, न कि अपने एक्सपीरियंस अनुसार से सेटिंग कर दीजिए। काफी मैकेनिक भाई लोग क्या करते हैं, टैपर्ड में बिल्कुल भी यहाँ पे फ्री प्ले नहीं देते हैं, कर देंगे इसके अंदर फ्री प्ले नहीं देंगे ना तो इंजन ओवर हीटिंग का भी प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाएगा। जब भी आप टैपर्ड सेट करवाते टैपर्ड फिलर गेज से ही टैपर्ड को सेट करवाइए। और देखिए टैपर्ड फिलर गेज यहाँ से हम बाहर निकाले, परफेक्ट हमारा टैपर्ड टाइट हो गया। देखिए टैपर्ड हम परफेक्ट सेटिंग कर लिए। तो टैपर्ड सेटिंग करने के लिए टूल्स आता है, उसके बाद 9 mm का रिंग स्पिनर लेकर के सेटिंग किया। टैपर्ड फिलर गेज अभी इसके अंदर है, और देखिए टैपर्ड फिलर गेज अभी परफेक्ट आगे पीछे हो रहा है। देखिए इस तरह से ब्लेड जो है ना आगे पीछे होना चाहिए। ब्लेड को हम बाहर निकाले, अब इसके अंदर थोड़ा प्ले आ गया, तो थोड़ा प्ले आ गया तो वही प्ले आपको काम आएगा, जो कि इंजन ओवर हीटिंग नहीं होने देगा। अगर इस प्ले को हम बिल्कुल कम कर देंगे तो फिर बाइक में पिकअप में काफी प्रॉब्लम होगा, बाइक प्रॉपर पिकअप नहीं लगा, जिसकी वजह से आपको फिर से टैपर्ड सेट करवाना पड़ेगा। तो जब भी आप SP 125 बाइक का टैपर्ड सेट करते हैं, कोई भी बाइक का टैपर्ड सेट करते हैं, टैपर्ड फिलर गेज से ही टैपर्ड को सेटिंग कीजिए, न कि अपने एक्सपीरियंस अनुसार के साथ टैपर्ड को परफेक्ट सेटिंग कर दे, जिससे आपके बाइक में पिकअप प्रॉब्लम हो जाएगा और बाइक दब करके चलेगा। अब इस बाइक का टैपर्ड तो परफेक्ट सेटिंग हो गया है। चलिए फटाफट हम टैपर्ड कवर को सेटिंग करते हैं, उसके बाद आप लोग को स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाएंगे। देखिए टैपर्ड कवर को हम परफेक्ट सेटिंग कर लिया, बिल्कुल थोड़ा यहाँ पे बॉन्ड का यूज किए थे, ताकि यहाँ से ऑयल वगैरह लीक ना करने, नहीं तो ऑयल लीकेज करने लगते हैं, फिर इस पे धूल मिट्टी जम जाता है। जब भी आप टैपर्ड कवर को ओपन करते हो सके तो ओरिंग को रिप्लेस करिए, खराब है तो। बट इसका ओरिंग जो है ना अभी परफेक्ट सही था, ओरिंग रिप्लेस नहीं किया, बिल्कुल थोड़ा बॉन्ड का यूज किया, बिल्कुल बारीकी बॉन्ड यूज किया, जाओ यहाँ पे देख रहे बिल्कुल भी बाहर नहीं निकला। काफी मैकेनिक भाई लोग कहते हैं यहाँ पे ज्यादा बॉन्ड यूज करते हैं, फिर बाहर निकल जाता है, जो कि देखने में खराब लगते रहता है। तो टैपर्ड का तो काम कंप्लीट हो गया। अब चलिए हम बाइक को थोड़ा स्टार्ट करते हैं। और देखिए बाइक को स्टार्ट किया और इंजन जो टिक टिक का नॉइज आ रहा था 100% रिमूव हो गया। देखिए यहाँ पे बिल्कुल नॉइज नहीं आ रहा है, थोड़ा आपको नजदीक से साउंड सुना रहे हैं। इंजन से बिल्कुल भी साउंड नहीं, पहले क्या था टिक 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 का काफी नॉइज आ रहा था, और क्लाइंट को लगा रहा था कि इसका टाइमिंग चेन बार रिप्लेस करना पड़ेगा या इंजन में क्या प्रॉब्लम हो गया है, जिसकी वजह से काफी परेशान था। बट इस बाइक में अभी हम कुछ भी रिप्लेस नहीं किए, सिर्फ और सिर्फ बाइक का टैपर्ड सेट किया और साउंड 100% रिमूव भी हो गया। अब इस बाइक का क्लाइंट बोला कि इंजन ऑयल को रिप्लेस करते हैं, चलिए इंजन ऑयल रिप्लेस कर देते, इंजन ऑयल का फिल्टर रिप्लेस कर देते, उसके साथ साथ एक बार हम एयर फिल्टर को भी क्लीन कर देंगे। बस इतना ही काम था बाइक में। और हैंडल थोड़ा ढक है तो ढक को हम सेटिंग कर देंगे, साउंड रिमूव हो जाएगा। वैसे आप देख लीजिए बाइक का इंजन का साउंड कितना बेकार था, किट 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 टिक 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 का इंजन का बैंड बजा पड़ा था, और बाइक 53,000 किलोमीटर चल गया था। तो हमने बाइक को तो साउंड को रिमूव कर दिया, जबकि इस बाइक में टैपर्ड से साउंड था। और काफी मैकेनिक वाले इनको बोला क्लाइंट को कि इसका टाइमिंग चेन रिप्लेस करवाना पड़ेगा,
तो कोई बोल रहा था पिस्टन में साउंड आ गया, आपको इंजन का काम करवाना पड़ेगा, जबकि बाइक वाइट स्मोक भी नहीं दे रहा है, तो बाइक को इंजन का काम करवाना पड़ेगा। मैन है कि पहले जो आपको डाउट लग रहा है उस पर पहले काम करना चाहिए, ना कि टाइमिंग चेन रिप्लेस कर दे, फिर बाद में पता चला कि टाइमिंग चेन का तो साउंड था ही नहीं, टैपर्ड का साउंड था, फिर बाद में पता चला कि टैपर्ड का नहीं इंजन का साउंड है। पहले आप अच्छा से बाइक को इंस्पेक्शन कीजिए, चेकअप कीजिए कि बाइक में प्रॉब्लम आ कहां से रहा है, उस प्रॉब्लम पर फोकस कीजिए, अपने काम पे फोकस करके पहले प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कीजिए। हमने इस बाइक में कहीं आफ्टर मार्केट में इंजन ऑयल चेंज करवाए थे, मुझे इंजन ऑयल पे डाउट लग रहा था, हमने इंजन ऑयल बाहर निकाल के बिल्कुल लोकल से लोकल इंजन ऑयल का यूज किया गया था, कंपनी का जेन्युइन इंजन ऑयल का यूज किया, जो कि 5W13 यानी कि 5W30 जो इंजन ऑयल है 1 लीटर का है इंजन ऑयल हमने नया डाला है, होंडा कंपनी का जेन्युइन। उसके साथ साथ होंडा का हमने इंजन ऑयल का फिल्टर यूज किया है, ताकि इंजन ऑयल का फिल्टर का भी बिल्कुल बैन बजा पड़ा था, इंजन ऑयल का फिल्टर आफ्टर मार्केट वाले यूज किया था। उसके साथ साथ इस बाइक को 53,000 किलोमीटर चल गया, इंजन को अच्छा परफॉर्मेंस के लिए इंजन के अंदर हमने एक एब्रो इंजन ऑयल ट्रीटमेंट का यूज किया। उसके साथ साथ एयर फिल्टर सब चेकअप किया, तो ये सब परफेक्ट सही है। इंजन का साउंड भी मस्त मोला मक्खन आ रहा है, और साउंड से क्लाइंट भी खुश है। क्लाइंट से आप लोगों को थोड़ा हम बात करवा रहे हैं, वही बतलाया कि कितना परेशानी में था साउंड के लेकर, जो कि इससे पहले भी आपको बतलाया था। अब आप बाइक का तो काम हमारा कंप्लीट हो गया है, अब बोले हैं भैया कि नेक्स्ट सर्विस में आएंगे तो आपसे बाइक का हम सर्विस करवाएंगे। अब आपके बाइक का साउंड कैसा लग रहा है? पहले जैसा है, जैसे पहले लिए हुए थे जी बिल्कुल वैसा ही नया जैसा साउंड आ रहा है ना आपके बाइक में? एकदम नया जैसा साउंड के लेकर कोई इशू नहीं है? आपको कोई दिक्कत नहीं है। आपको बोला था कोई टाइमिंग चेन बदलाना पड़ेगा, इंजन का काम करवाना पड़ेगा, ऐसा तो हम कुछ नहीं किए हैं। टाइमिंग चेन नहीं ना रिप्लेस किए हैं, इंजन का कोई काम नहीं किया है, सिर्फ टाइपर सेट किए हैं। टाइपर सेट किए हैं। और कोई दिक्कत है बाइक में? और कोई दिक्कत नहीं है। अब मस्त चल रहा है। अब आप इंजन ऑयल जो आप डलवाए तो लोकल इंजन ऑयल का यूज किया था आफ्टर मार्केट वाला? हाँ, वो लोकल मैंने अपने ही मार्केट में करवाया, अपने मार्केट में करवाए थे लोकल। देखिए कम पैसा के चक्कर में क्या करते हैं मैकेनिक सब, लोकल इंजन लोकल पार्ट में आपको काफी बेनिफिट मिलेगा, बट ऐसा नहीं कीजिए किसी के बाइक से खिलवाड़ कीजिए भाई। मैं अभी बात कर, लोकल इंजन ऑयल यूज नहीं कीजिए बाइक में, और लोकल पार्ट का कम से कम यूज कीजिए। लोकल पार्ट आपको कम में मिलेगा, बट उसका सर्विस अच्छा नहीं रहेगा, क्या भैया? हाँ, जो कि आपको सामने हम काम करके दिए हैं। अब आपको अच्छा है बाइक? बहुत बढ़िया है। बाइक से आप संतुष्ट हैं? पूरा संतुष्ट है। तो अगर कोई कस्टमर आना चाहेगा हमारे वर्कशॉप तो उनके लिए क्या आप रिव्यू दीजिएगा? काम होता है और जेन्युइन काम और जेन्युइन पार्ट लगता है, इससे काम के लेकर कोई इशू नहीं है, और काम लेकर कोई इशू नहीं। कोई इशू नहीं। तो हमारा वर्कशॉप है बिहार के मधुबनी जिला में, खजौली प्रखंड में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वर्कशॉप का लिंक मिलेगा, और भी ढेर सारे नॉलेजेबल के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, और भैया के लिए कमेंट कर दीजिए, ताकि 40-45 किलोमीटर दूरी से आता है एक साउंड को लेकर, और वो भी साउंड कुछ ही देर में रिमूव होगा, जबकि इसमें टाइमिंग चेन असेंबल रिप्लेस करते 500-700 का खर्च आ जाता, जबकि इसमें सिर्फ टाइपड, एक बिल्कुल छोटा सा टाइपड के चलते इंजन का बैन बजा पड़ा था। टाइपड सेट किया, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट। काम में कुछ नहीं, काम में कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे काम करवाए बहुत बढ़िया काम होता है। जहां तक सर्विस सेंटर से भी बेटर सर्विस करके आपको हम देंगे, मेरा दावा है। सर्विस सेंटर से भी बेस्ट क्वालिटी हम काम का आपको सर्विस देंगे। ऐसा नहीं सर्विस सेंटर से A1 क्वालिटी में काम होता है क्या? जबकि आप सर्विस सेंटर से भी परेशानी में थे। पहले हम जितना भी इंजन का काम करवाते छोटा मोटा भी, तो वो सर्विस सेंटर से ही। छोटा मोटा काम भी सर्विस सेंटर करवाते, गैरेज में नहीं करवाते थे लोकल? नहीं, बस इंजन ऑयल चेंज करना रहता था तो वो भी लोकल आपको डाल करके इंजन। इस बार बाबूजी चेंज करवाए हुए तो लोकल डाल दिया, क्योंकि आफ्टर मार्केट में काम करवाइए तो अच्छा सर्विस सेंटर पर जाइए, कहीं फुटपाथ पर इधर उधर काम नहीं करवा लीजिए, नहीं तो इंजन का बैन बजाएगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।